नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे कफ डोज डीएक्स सिरप का। तो जिन लोगों को सूखी खांसी आती है, ड्राई कफ का प्रॉब्लम है, यानी कि जब का या किन लोगों को कैसा प्रॉब्लम होता है, कफ निकल नहीं रहता लेकिन खांसी लगातार आती है और रात को सोते टाइम बहुत ही ज़्यादा खांसी आती है, तो उसके लिए ये बेहतरीन सिरप है। ये है कफ डोज डीएक्स सिरप, ड्राई कफ के लिए यूज़ होता है, बेस्ट ड्राई कफ सिरप। ठीक है, तो ये सरले कंपनी मैन्युफैक्चर करता है और इसकी प्राइस है वो है 90 रुपये और 100 ml का पैक आता है। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये स्कॉट एडिल कंपनी वो मैन्युफैक्चर करता है, वो सरले का ही एक प्लांट है और वो एक GMP सर्टिफाइड कंपनी है और इसका मतलब है कि वो गुड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो ये जो दवाई है क्वालिटी बेस्ड बनाई जाती है। ठीक है, अब हम दोस्तों बात करें इसमें कौन कौन सी दवाई है, तो इसमें डेक्स्ट्रोमिथोर्फान, फिनाइलेफ्रिन और क्लोरफेनिरमाइन 3 दवाई है और ये तीनों किस तरह से काम करता है। तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है वो बेसिकली कफ सप्रेशेंट है, तो हमारे दिमाग में जो कफ सेंटर रहता है उसकी एक्टिविटी को ये ब्लॉक कर देता है, तो उसकी वजह से हमारे गले में कफ प्रोडक्शन बंद हो जाता है और उसकी वजह से हमें खांसी नहीं आती है। ठीक है, और उसके अलावा दूसरा है वो फिनाइलेफ्रिन है। फिनाइलेफ्रिन हमारे बंद नाक को ओपन करता है, बंद नाक को खोल देता है। ठीक है, जिससे हम आसानी से सांस ले सकें। और इसके अलावा इसमें क्लोरफेनिरमाइन वो एंटी एलर्जिक दवाई है। तो हमारी बॉडी में जब भी हिस्टामिन बनता है तो उसकी वजह से हमें नाक में से पानी निकलता है, आंखों में से पानी निकलता है। तो जो ये क्लोरफेनिरमाइन है वो हिस्टामिन के एक्शन को ब्लो कर देता है, उसकी वजह से हमें नाक में से या फिर आंखों में से पानी निकलना बंद हो जाता है, स्नीजिंग बंद हो जाता है। ठीक है, सर्दी हमारी कम हो जाती है। इस तरह से ये दवाई हमें सर्दी और खांसी में राहत देता है। ठीक है, अब हम इसका डोज की बात करें तो जो 10 साल से ऊपर के लोग हैं उनको इसका डोज 10 ml तीनों टाइम खाने के बाद लेना है। जो 5 से 6 साल की लड़की है उसको 5 ml तीनों टाइम खाने के बाद देना है। और जो 2 साल से लेकर के 6 साल के बच्चे हैं उसको इसका डोज देना है 2.5 ml तीनों टाइम खाने के बाद। ठीक है, तो इसका डोज हो गया। अब इसकी साइड इफेक्ट की बात करें तो इसकी वजह से आपको नोजिया या फिर वोमिटिंग हो सकती है, या फिर हेडेक यानी कि सर दर्द हो सकता है, या फिर इसकी वजह से लॉस ऑफ एपेटाइट यानी कि भूख कम लगती है। तो ये कुछ इसके माइनर से साइड इफेक्ट, सभी को नहीं होता, किन किन लोगों को हो तो उसमें डरने की कोई बात नहीं है। ये जब भी दवाई आप बंद कर देंगे 2-3 दिन बाद तो ये जो साइड इफेक्ट है वो कम हो जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों ये था रिव्यू कफ डोज डीएक्स सिरप का। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है उसे जोर से दबा दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।